मुझे नी जॉइंट की प्रॉब्लम थी, सर्वाइकल में प्रॉब्लम हो रही थी और बैक में पेन हो रहा था। तो आपने इसका क्या ट्रीटमेंट करवाया है? सर बहुत सारे डॉक्टर्स का विजिट किया है, ऑर्थोपेडिक का भी किया है, न्यूरो का भी किया है, मगर अभी तक मुझे कोई फ़र्क महसूस नहीं हुआ। अच्छा जी सर। तो आपको कायरोप्रैक्टर के बारे में किसने बताया है? सर मैंने कुछ वीडियोस आपकी भी देखी हैं यूट्यूब पर, इसके अलावा भी मुझे थोड़ा सा नॉलेज था, पता चला था कि बहुत अच्छे तरीके से आप लोग ट्रीट करते हैं, विदाउट मेडिसिन, विदाउट सर्जरी, बहुत सारी मतलब रीएडजस्टमेंट कर देते हैं आप, तो इसलिए मैं आपके पास तशरीफ़ लाया हूँ। ठीक है, चलें आपका ट्रीटमेंट शुरू करते हैं इंशाल्लाह। अल्लाह ताला अपना फजल फरमाए।
हैं विद गोल, आप कैसा महसूस कर रहे हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, मैं पहले से बहुत बेटर फील कर रहा हूँ। मतलब जो मेरे सर्वाइकल में गैप था, काफ़ी हद तक मुझे लग रहा है कि वो गैप ख़त्म हो गया है। और लंबर में भी जो प्रॉब्लम आ रही थी वो भी माशाल्लाह काफ़ी हद तक सेट हो गया है। महसूस हो रहा है कि ब्लड सर्कुलेशन शुरू हो रही है। ठीक है, आपको हमारा ये कायरोप्रैक्टर ट्रीटमेंट मेथड कैसे लगा है? सर बहुत बेटर लगा है। मतलब लोग सेल्फ मेडिकेशन करते हैं और मतलब इधर उधर जाते हैं, उनके लिए खान में अब ये फैसिलिटी मौजूद है, तो मतलब उनको यहाँ पे आना चाहिए और मतलब अपनी ट्रीटमेंट करवाना चाहिए और इधर उधर की चीज़ों से बचना चाहिए। मैं तो बहुत बेटर फील कर रहा हूँ सर। उनको भी यही एडवाइस करूँगा कि डॉक्टर साहब के पास आएँ और अपनी बॉडी की वेलनेस के लिए एडजस्टमेंट के लिए ज़रूर यहाँ पर टाइम दें। अच्छा, तो आप अभी 1 घंटा पहले जब तशरीफ़ लाए थे तो आपकी कैसी तबीयत थी और अब कैसी तबीयत है? सर बहुत पेन था, सर्वाइकल भी बहुत पेन कर रहा था। अटकन थी, इसमें एडजस्टमेंट सही नहीं थी और माशाल्लाह काफ़ी हद तक इसमें बेहतरी फील हो रही है। बिल्कुल मैं इजी फील कर रहा हूँ और लुम्बर में भी मुझे काफ़ी यानी कि बेहतर महसूस हो रहा है और नी जॉइंट में भी काफ़ी हद तक मुझे हल्कापन महसूस हो रहा है कि इसकी ब्लड सर्कुलेशन जैसे कि शुरू हो गई है। अब आप दूसरे लोगों को क्या पैगाम देना चाहिए कि कायरोप्रैक्टर थेरेपी ट्रीटमेंट मेथड लोगों को करवाना चाहिए? सर ज़रूर करवाना चाहिए, ये तो बहुत ज़रूरी चीज़ है क्योंकि बॉडी के पार्ट्स हैं। तो बगैर यानी कि इतने यानी कि मेडिसिन खा के यानी कि जो है ना पेन किलर वगैरह, तो उनके साइड इफ़ेक्ट भी बहुत ज़्यादा होते हैं। उससे बेहतर है कि मतलब विदाउट सर्जरी विदाउट मेडिसिन के जो है ना यहाँ पर एडजस्टमेंट हो जाए, तो इससे बेहतर और क्या बात है। और वर्ल्ड वाइड में भी ये जो ट्रीटमेंट का ये जो सिलसिला, ये जो मेथड है, ये बहुत फेमस हो चुका है और बहुत कामयाब है। ठीक है मैं सर, भी ये एडवाइस मेहरबानी। करूँगा। इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट सेशन में आपके साथ मिलते हैं। ओके जी, ओके, थैंक यू, अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफ़िज़।